इधर आओ। क्या हुआ? कब से? इधर देखो सामने। कब से आ रही खांसी? कई दिन हो गया? 1 दिन 2 दिन? 2 दिन। अच्छा चलो अभी दे रहा हूँ, बैठो यहाँ पर। लो बुखार चेक करो पहले। ये 4 पुड़ियाँ हैं, ठीक है? सुबह शाम खानी है, 2 दिन की दवा है, ठीक? गर्म पानी से खाना, ठीक? लो खाना खाने के बाद खानी है गर्म पानी से, ठीक है? जाओ।